हेलो चाचा मेरा नाम चाचा पन्ने बनाने पैच मेरा ये खराब है खराब है नवाई पे जाओ नवाई पे जाओ पैसा इतना ही तीनों तो चाहता पैसा 1200 1300 1000 600 मैं बहुत ज़्यादा वापस चले और मैं घर में ये मैं जमात में चाहिए ये इतना खराब 5 रुपये ये पी रहे तब और रात पे पी रहे कर पानी नमक कर पानी बेटे ये चाप जाएगा बस ऐसे बाहर उछाओ बस चटनी नहीं खा पर टोटी टू उठा ले बस जब पीना वो नहीं खाऊ कुछ भी नहीं चटनी ना वो नहीं खाऊंगा बस ये चीज़ है ये पी ले आराम से चीज़ है ये भी है और खर पानी आधा खर पानी ये इसी पर ला ले तो पीछे छोड़ा चाय पी ले छोड़ा चाय पी ले वो तब वो चीज़ है चल चीज़ चल ठीक है